Hello friends, today we are going to learn about a special kind of chromosome that is called the Lambras chromosome or giant chromosome. Before you go in that topic, you must have a little idea about the basic structure of the chromosome. Generally, we draw the chromosome this way. And whenever chromosome, we discuss about the chromosome, this structure, XF structure comes in our mind. Actually, it is called the metaphase chromosome. This is the metaphase chromosome. You can see here, electromicrograph of metaphase chromosome. Actually, the chromosome is the DNA, highly organized DNA arrangement. This topic we will discuss in some other class, but you can see here the histone octamer. The DNA molecule is wound around the histone octamer, and ultimately it is the more and more packaging is going on. Ultimately, you have 30 nm fiber, then 100 nm fiber, and then this organized metaphase chromosome. So it's actually the coiling of the chromosome that make the metaphase chromosome, high precise coiling of the that DNA molecule. So that what happened, that the long DNA molecule can be encompassed in that nucleus. It can find its location in the chromosome. So it is highly organized structure. So that we will discuss about that thing. But what is called that these when in matter these chromosome, it is in Lambras chromosome, somehow this unfolding occurs. Metaphase chromosome, what happens, it is not so much condensed, but it is loose, it is in the form of loose. So that's why uncoiling, you can say, occur. So let's start our topic with that concept. We will start our topic, and that is Lambras chromosome. So this is Lambras chromosome slide, and here so basically what happens. Before that, you see, actually, during meiosis, I said earlier, during meiosis, I was talking about the meiosis, in prophase of meiosis one, there's a stage called a diplotin. Diplotin is a stage where actually the crossing over had occurred, and the crossed over genetic action has already occurred, and then this chromosome start to repel. Homologous chromosomes start to repel, they start to move away. But what happened? And that gives rise to chiasmata. At that diplotin stage, we talked about during that diplotin stage, there is a lot of decondensation occur in meiosis, particularly in vertebrate, except mammal. During diplotin stage, where actually the chromosome. Like the chiasmata, where actually chiasmata, जैसे कि ये क्रोमोसोम है और ये है और ये ट्राई कर रहे हैं दूर खिसकने का, तो ये है क्यों chiasmata, है ना, सिंपल से मैंने एक बताया है, ऐसे ऊपर बता सकते हैं हम, तो ये है chiasmata, तो ये क्या हुआ, होमोलोगस क्रोमोसोम है, ये है जो है chiasmata, ये है chiasmata, ठीक है, ये है क्रोमोसोम, ये फर्स्ट पैर और ये सेकंड पेयर और ये चायस्माटा. तो इस स्टेज पे क्या होता है, क्रोमोसोम का जो बहुत कंडेंस फॉर्म है थोड़ा अनकॉइल फिर से हो जाता है, रिट्रो इफेक्ट कह सकते हैं आप, थोड़ा और अनकॉइल हो जाता है. और अनकॉइलिंग क्यों हो जाता है, क्योंकि वो डीएनए एमआरएनए बनने के लिए क्या जरूरी है, उसका अनकॉइल फॉर्म होना जरूरी है, तभी वो ट्रांसक्रिप्शन हो पाएगा. कंडेंस व्हेन इज द क्रोमोसोम इज कंडेंस फॉर्म, इट इज जस्ट अ
it the condensation of chromosome is just provide the facility to get segregated, but decondensation is required for the mRNA synthesis, transcription. That is called the mRNA synthesis, called the transcription, and that is followed by the translation. So now what happened? Here you can see here ये जो diagram है इसमें actually आपको क्या दिखाया है यहाँ पे आपको जो बताया है इस तरह से वो आपको दिखाया है ये एक रेड है ये दूसरा रेड है actually यहाँ पे आपको दो लाइन बताई है each line actually possesses ये जो लाइन है ये जो जा रहा है एक ये गया okay तो that line represent one chromosome same way ये दूसरा वाला ये जो लाइन है ना ये जा रहा है ये दूसरा वाला जो लाइन है ये एक दूसरा क्रोमोसोम है एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूं मतलब कि ये क्या है एक क्रोमेटिड नहीं है ये दो क्रोमोसोम है मैंने एक्चुअली यहाँ पे कितने क्रोमोसोम है आपके पास चार क्रोमेटिड है ये एक रेड है ना वन रेड लाइन रिप्रेजेंट टू क्रोमेटिड दिस वन रेड लाइन रिप्रेजेंट टू क्रोमेटिड लेकिन सिंस द क्रोमेटिड आर नाउ अनकॉइल्ड डीकंडेंस हो गया इसलिए आपको दो क्रोमेटिड ढंग से दिख नहीं रही है बट एक्चुअली इट्स अ बायवेलेंट It's a bivalent means it's a tetrad. तो ये एक red line is equal to two chromatid. समझ में आ रहा है? Okay, ये भी. अब यहाँ पे क्या हो रहा है? तो इस तरह के ये एक line है. वहाँ पे अगर आप दो chromatid समझ लो. Okay, यहाँ पे आप दो chromatid समझ लो. तो यहाँ पे आपको देखिए क्या दिख रहा है? थोड़ा side में कुछ loops दिख रहा है. अब यहाँ पे ही बताया हुआ है. देखिए, ये actually exists है. रीजन ऑफ अ सिंगल क्रोमोसोम रीजन ऑफ ये क्या लिखा है रीजन ऑफ सिंगल क्रोमोसोम ये लिखा है अब इसको तो हम मैग्नीफाई करके इतना पोर्शन जो है इसको मैग्नीफाई करके यहाँ पे दिया है यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि एक एक्सिस देता ही है वन एक्सिस तो ये जो एक्सिस है वहां पे एक्चुअली आपको ये एक लाइन है लेकिन आपको कंसिडर क्या करना है यहाँ पे आपको कंसिडर क्या करना है आपको यहाँ पे कंसिडर करना है कि एक्सिस पे इस तरह के दो लाइन है और हर बाजू से इस तरह से लूप निकल के आ रहा है समझ में आ रहा है ये इस तरह से समझो आप ये जो है अब भी समझ में आया ये एक्सिस जो बोला है मैंने वो ये है और इस तरह का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ठीक है ये जो लाइन है ये वाला वो एक्चुअली ऐसा है तो एक्चुअली ये है क्रोमेटिड ये दूसरा क्रोमेटिड है ठीक है तो अगर आप ये इतना झुंड बोलूं तो ये एक क्रोमोसोम हो गया और ये दूसरा क्रोमोसोम हो गया ओके तो ये क्रोमोसोम है अब ये एक क्रोमोसोम हो गया ये एक क्रोमोसोम है मतलब एक क्रोमोसोम वन क्रोमोसोम कंसिस्ट ऑफ टू क्रोमेटिड्स तो यहाँ पे दो क्रोमेटिड्स है तो ये क्रोमेटिड ये एक सिंपल लाइन है ये एक क्रोमेटिड है ये दूसरा क्रोमेटिड है तो आप बोलोगे कि सर ये साइड में ये आप क्या बता रहे हो ये आप क्या ड्रॉ कर रहे हो ये आप क्या ड्रॉ करे जा रहे हो तो जो मैं ड्रॉ करे जा रहा हूँ वही स्पेशल कैरेक्टर है वो जो लूप साइड में से निकल के आ रहे हैं वो नॉर्मल क्रोमोसोम में नहीं होते नॉर्मल डीएनए ऑर्गेनाइजेस में इस तरह का हम ड्रॉ नहीं करते ये सिर्फ आपको मियोटिक क्रोमोसोम में मियोटिक कौन से क्रोमोसोम हो गए मतलब के मेनली आपके ऊसाइट्स जो जनरेट हो रहे हैं क्योंकि ये म्यूसिस कहाँ पे होता है गैमेट्स में होता है ऊसाइट्स में होता है तो वहां के जो रीजन है वहां के जो क्रोमोसोम हैं उसमें ये आपको लागू पड़ता है तो वहां के मियोसिस स्टेज पे इन मियोसिस स्टेज दिस सॉर्ट ऑफ फीचर इज फाउंड तो यहां पे क्या हो रहा है एक आपको क्या बताया जो ये पॉइंट क्या ये एक्चुअली चयाजमाटा ये एक्चुअली कौन सा स्टेज है ये चयाजमाटा है क्या है ये चयाजमाटा ये क्या है चयाजमाटा ये है एक आपका चयाजमाटा ये आपका दूसरा चयाजमाटा है समझ में आ रहा है तो ये एक्चुअली दो क्रोमोसोम है दो क्रोमोसोम बहुत ही पतले हैं यहाँ पे इसीलिए वो आपको दिख रहा है कि एक क्रोमोसोम जैसा एक लाइन दिखा है पर एक्चुअली वो कैसे हैं दो लाइन है अगर इसको मैं मैग्नीफाई और करके देखूं तो एक लाइन हो गया तो एक लाइन रिप्रेजेंट वन क्रोमेटिड ये दूसरा क्रोमेटिड तो ये तो इतने ये साइज का मैग्निफिकेशन व्यू है वैसे ही अगर आप यहाँ पे ड्रॉ करें तो यहाँ का भी कैसा ही आपको फीचर यहाँ पे अगर मैं ड्रॉ करूँ तो बाजू में मुझे ऐसा ही मिलेगा ऐसा ही कुछ मिलेगा वहां पर मुझे इस तरह के दो लोग मिलेंगे है ना ठीक है मैं लेके थोड़ा इसको तो अगर मैं बाजू में ड्रॉ करूं अगर बाजू में ड्रॉ करूं उस बाजू का तो
तो भी मुझे इस तरह का मिलेगा कुछ स्ट्रक्चर। अब आया समझ में आपको? तो आपको क्या समझ में आ रहा है? आपकी दिखाई नहीं दे रही सर, ब्लैंक सा आ रहा है मेरे में। दूसरे किसी को प्रॉब्लम है ऐसा? सर ब्लैक आ रहा है थोड़ा सा। जस्ट वन सेकंड। सो हियर व्हाट इज देयर, हियर आपको क्या है कि यहां पे आपके एक्चुअली क्या है, मैं फिर से बता दूं अगर आपको समझ में नहीं आया है तो। मैं इस तरह के आप ये समझ लो, एक रेड है वो दो क्रोमोसोम है, एक पूरा क्रोमोसोम है। मैं ये दूसरा रेड बना रहा हूं, ये दूसरा पूरा अपने आप में क्या है, ये भी एक क्रोमोसोम है। तो क्रोमोसोम नंबर वन और ये भी क्रोमोसोम नंबर वन ही है। तो ये दो क्रोम, ये एक्चुअली क्या है, थोड़ा आपको कंफ्यूजिंग होगा, रुको मैं आपको दूसरे डायग्राम भी बताता हूं। इसी डायग्राम में आप देखो, थोड़ा नेक्स्ट डायग्राम में आपको समझ में आ जाएगा, डोंट वरी। स्क्रीन आपकी ब्लैक आ रही है? यस सर। टोटली ब्लैक है, कुछ दिख नहीं रहा ना सर? वैसे तो विजिबल है लेकिन मतलब स्पेसिफिक, मतलब डायग्राम अच्छे से, वो राइट अप भी नहीं दिख रहा है, लेबल्स भी नहीं दिख रहे हैं। देखिए ये जो डायग्राम है, यहाँ पे आपको एक और दो लाइन बताइए, ये एक ऐसा जा रहा है और ये दूसरा ऐसा आ रहा है, ठीक है? ये एक पूरा क्रोमोसोम है और ये दूसरा क्रोमोसोम है। That means, एक क्रोमोसोम ये है, एक क्रोमोसोम ये, और एक क्रोमोसोम किसका बना, हर क्रोमोसोम किसका बना होता है? Each chromosome is consists of two chromatid. तो यहाँ पे कितने क्रोमेटिड होंगे? चार क्रोमेटिड। तो ये इसके अंदर, तो ये एक लाइन जो है उसको समझ लो कि इस तरह का एक पतला, इसके साथ में पैरेलल एक दूसरा भी लाइन छोटा सा है लेकिन वो आपको दिख नहीं रहा। तो ये आपके हो गए एक क्रोमोसोम, ये हो गया एक क्रोमोसोम, ठीक है? अब इसी तरह में इसको ऊपर ये बता रहा हूं, ठीक है? इसको आप इस तरह से कंसीडर करो। तो ये हो गया आपका, आप समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बोलने जा रहा हूं? यस और नो? नहीं सर। वो क्या विल टेक यस सर? हाँ ओके। सो we will see the entire structure slide by slide also, so don't worry. So here what is the basic idea is that there are two, actually these are the two chromo, these are the homologous chromosome. These chromosomes are at the diploid state. That means that the chiasmata is formed. So all these junctions are the chiasmata. These are the chiasmata point. These are the location where the crossing over has taken place. Now they are actually moving away. So if you magnify them, they are looking like this. And the new feature for you is that what is this structure? The new feature is for you that what is this structure? And that's why you can see how your test tube brush is. Test tube brush कैसा होता है? एक main stem होता है, एक axis होता है, उसमें से bristles होते हैं, ठीक है? Test tube साफ करने का brush आप जो chemistry, zoology lab में use करते हो, biology lab में, तो उसमें क्या होता है? Test tube में एक center का वो होता है और बाकी सब साइड पे ब्रिसल्स होते हैं। तो यहाँ पे भी क्या हो गया, क्रोमेटिड है, एक क्रोमेटिड है और क्रोमेटिड की साइड पे क्या है, बल्जिस हैं, लूप्स हैं। तो ये लूप्स किसके बने हैं, वही सब हमें डिस्कस करना है। अब ये डायग्राम देखिए, ये एक क्रोमोसोम, यहाँ पे आपको एक क्रोमोसोम बताया, दो क्रोमोसोम में यहाँ पे आपको मैग्निफाई करके एक क्रोमोसोम बताया है। ये एक क्रोमोसोम इस तरह से जा रहा है, ये दूसरा एक क्रोमोसोम का एक क्रोमेटिड दिया गया, ये दूसरा क्रोमेटिड जा रहा है और यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे इस तरह से उन्होंने कुछ लूप जैसा फॉर्म किया है, ठीक है? इसी तरह यहाँ पे इन्होंने एक लूप जैसा फॉर्म किया हुआ है, ठीक है? ओके। अब तो ये डायग्राम में फिर से मैं बता रहा हूं आपका क्रोमोसोम देखिए, ये डायग्राम जो है उसमें यही बताया हुआ कि ये सेंट्रल क्रोमोसोम का, ये एक्चुअली यहाँ पे इन्होंने क्या बताया है, ये चीज यहाँ पे बताइए, जो एक्सिस है वो एक्सिस मींस दिस एक्सिस इज एक्चुअली दिस वे,
this is the axis. This axis represents the entire chromosome. That means this axis actually this way. आ रहा है समझ में? This axis actually consists of two chromatids. Axis is equal to two chromatids. That means entire one chromosome. On either side this chromosome give rise to this sort of loop. The loop is what? The loop is actually DNA molecules without any histone protein. Entirely DNA molecule you can say. ये जो loop है वो क्या है? पूरा DNA का unwind form है. अब समझ में आया? जो loop है chromosome यहाँ पे क्या हो गया? पूरा uncoiling हो गया है. वो uncoil हो रहा है. अब इससे क्या हो रहा है? उसके जो histones molecule वो निकाल के क्या कर रहा है? साइड में वो लूप फेंक रहा है बाहर. तो डीएनए का जो मॉलिक्यूल जो कंडेंस स्टेट में था वो डीएनए थोड़ा क्या आ रहा है बाहर की तरफ साइड में आ जाता है. तो वही डीएनए क्या बन रहा है यहाँ पे लूप फॉर्म कर रहा है. तो अब यहाँ पे देखिए ये जो है एक क्रोमेटिड का ये और यहाँ पे बल जा गया. तो यहाँ पे क्या हो रहा है ये डीएनए ओपन हो गया है. अब ये डीएनए इज रेडी. अब यहाँ पे क्या होता है ये डायग्राम में क्या बताया हुआ है कि ये डीएनए का जो आपका जो मेन एक्सिस था ये एक्सिस का जो था वो एक्सिस का पार्ट है. यहाँ पे क्रोमोसोम कंडेंस स्टेट में यहाँ पे क्रोमोसोम है जहां से लूप स्टार्ट हो रहा है वहां का डीएनए अभी भी कंडेंस स्टेट में है. तो दैट इज कॉल्ड दी नोड्यूल रीजन और क्रोमोमियर रीजन. ये जो रीजन इसको हम क्या बोलेंगे क्रोमोमियर रीजन. ये क्या लिखा है आपको समझ नहीं आ रहा क्रोमोमियर रीजन है. यहाँ पे डीएनए जो है वो ऑलरेडी कंडेंस फॉर्म में है ठीक है और यहाँ पे थोड़ा अनकॉइल फॉर्म में साइड वे पे अनकॉइल फॉर्म में है. तो ये है पूरा डीएनए का मॉलिक्यूल है डीएनए और यहाँ पे लूप का डीएनए है दैट इज नाउ रेडी फॉर द ट्रांसक्रिप्शन दैट इज आरएनए सिंथेसिस. तो यहाँ पे क्या होता है इस डीएनए के ऊपर ये जो मैं बता रहा हूँ राउंड करके ये है एक मॉलिक्यूल इसको बोलते हैं आरएनए पॉलीमरेज. तो ये आरएनए पॉलीमरेज क्या कर रहा है इस डीएनए के अनुसार यहाँ पे आरएनए का ट्रांसक्राइब करेगा. तो अब ये डीएनए के लूप के साथ साथ ये डॉटेड में बता रहा हूं वो क्या होगा पूरा आरएनए भी सिंथेसाइज हो जाएगा. आ रहा है समझ में? और आरएनए का ट्रांसलेशन होके वहां पे प्रोटीन भी सिंथेसाइज हो जाएगा. तो लूप जो है आपका लूपी के साथ में क्या हो जाएगा लूपी के साथ में आपका इस तरह से ये अब ये बता रहा हूं ये पूरा साइड में जो ग्रीन पट्टा लग गया ये अगर डीएनए रेड है तो ये पूरा जो ग्रीन हो गया वो क्या बन गया आरएनए बन गया. जितना डीएनए उसका कॉरेस्पॉन्डिंग आरएनए बन गया और आरएनए में से क्या जनरेट होने लगेगा आरएनए के साथ जनरेट क्या होने लगेगा आरएनए जहां जहां पे है तो वहां पे से प्रोटीन बनने लगेंगे प्रोटीन के चेन बनने लगेंगे. तो अल्टीमेटली आपका जो पफ है आपका जो लूप है वहां पे क्या हो रहा है इंटेंस आरएनए सिंथेसिस होगा आरएनए के बाद वहां पे प्रोटीन सिंथेसिस होगा. तो ये स्कीमेटिक रिप्रेजेंटेशन में बताया. तो यहाँ पे क्या बता रहा है ये कि यहाँ से डीएनए के साथ आरएनए बनने लगेगा और आरएनए के बाद यहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस होने लगेगा. तो ये फीचर के साथ मैं अब स्लाइड वाइज जाता हूं. तो लैम्ब्रस क्रोमोसोम जो है वो एक्चुअली क्या है आपको एक कॉन्सेप्ट समझो पहले. सबसे पहले ये बात मैं आपको बार बार क्यों बता रहा हूं कि आपको सेंट्रल डॉग्मा ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पता होना चाहिए प्लस आपको क्रोमोसोम का बेसिक थोड़ा इन्फॉर्मेशन होना चाहिए. क्रोमोसोम एक्चुअली जो आप एच शेप में ड्रॉ कर रहे हो वो बहुत ही कंडेंस फॉर्म है ना. वो क्यों जरूरी है वो सिर्फ डिवीजन के लिए जरूरी है सेग्रीगेशन के लिए. अदरवाइज जो भी मॉलिक्यूलर एक्टिविटी होने वाली है जैसे कि प्रोटीन सिंथेसिस है मेनली क्रोमोसोम में जीन एक्सप्रेशन मतलब कि डीएनए में से आरएनए बनना आरएनए में से एमआरएनए एमआरएनए में से प्रोटीन बनना उसको कहते हैं सेंट्रल डॉग्मा ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी. For that to happen, chromosome must be in uncoiled form. It should actually that happens at the DNA level. So वो DNA level पे हो रहा है, okay? तो उसके लिए uncoiling होना जरूरी है. अब यहाँ पे meiosis में तो क्या होना था कि separation ही होते रहना था, लेकिन फिर भी diploid state में क्या हुआ था उस time पे मैंने पढ़ाया था कि थोड़ा सा uncoiling होने लगता है. और diploid state में जब क्रोमोजोम दोनों क्रोमोजोम जो हाईली जो कंडेंस क्रोमोजोम दूर जाना स्टार्ट करते हैं रिपेयर होना स्टार्ट करते हैं उस टाइम पे वो क्या करते हैं अनकॉइलिंग स्टार्ट करते हैं. दैट्स अ न्यू फीचर. माइटोसिस में ऐसा नहीं होता लेकिन मियोसिस में होता है वो भी मेनली टू साइड्स वाले मियोसिस में. तो यहाँ पे क्या हो रहा है लैम्ब्रस क्रोमोसोम बन रहा है. इसका फायदा क्या है कि उस क्रोमोसोम को बहुत सारा यॉक मटेरियल चाहिए जो एग है डेवलपिंग उसको यॉक ही मटेरियल चाहिए. यॉक किसका बना हुआ है प्रोटीन का. तो प्रोटीन कैसे बनेगा
डीएनएस एमआरएनए एमआरएनए से प्रोटीन, तो उसके लिए वो क्या होगा, डीकंडेंसेशन होगा, डीकंडेंसेशन होने के बाद उसमें से एमआरएनए सिंथेसिस होगा। तो ये पॉप, ये जो लूप बन रहे हैं साइड पे, लूप बन रहे हैं, वो क्या है, क्रोमोसोम का एक अनकॉइलिंग है, और वहां अनकॉइलिंग है वहां पे एमआरएनए और एमआरएनए से प्रोटीन बन रहा है। चलो अब हम स्लाइड वाइज जाते हैं। तो ये लैम्ब्रस क्रोमोसोम फर्स्ट ऑब्जर्व इन सालामेंडर ऊसाइट इन 1882 बाय फ्लेमिंग एंड बाय फ्लेमिंग। दे वर डिस्क्राइब इन डिटेल इन शार्क ऊसाइट बाय आर रॉकेट इन 1892। आप देखिए कितना पुराना डिस्कवरी है ये। He coined the term, R. Rocket coined the term because the chromosome looked like the brushes which were used for cleaning the glass chimney. Now this day it's expired. अभी ये कोई ये यूज में यहाँ पे देखी भी नहीं होगी। However, due to इन्होंने Gall and co-worker, Gall and co-worker बहुत वर्क किया है पूरा इन्होंने अभी 1962 में 1958 में पूरा उसका रिसर्च पेपर उन्होंने उसका पूरा मेथोडोलॉजी उन्होंने पब्लिश किया था, वो पूरा पेपर मैंने डाउनलोड किया है। सो दैट एक्चुअली तो ये इन्होंने पूरा इसका स्ट्रक्चर इन्वेस्टिगेट किया है, और इन्होंने क्या कहा, ये टर्निंग ऑन एंड टर्निंग ऑफ ऑफ द जीन है, और ये इनका नाम ऐसा लैम्ब्रस क्रोमोसोम है। दूसरे साइंटिस्ट ने इसका नाम क्या दिया है कि ये एक्चुअली लैम्ब्रस क्रोमोसोम आपका है डिप्लोइड स्टेज, और ये एक्चुअली आपके टेस्ट ट्यूब के जो ब्रश आते हैं ना उसके जैसे भी दिखते हैं आपको, लैम्ब्रस बोलो उसको या लैम्ब्रस चिमनी साफ करने का ब्रश बोलो, आप सिंपली अगर समझ में ना आए तो आपको टेस्ट ट्यूब ब्रश जो आते हैं टेस्ट ट्यूब साफ करने का ब्रश उसके जैसे स्ट्रक्चर है, इसमें बीच में एक एक्सिस है और एक्सिस में से दोनों की तरफ क्या है ब्रिसल्स होते हैं, वैसे यहाँ पे क्रोमोसोम का एक्सिस है और क्रोमोसोम के एक्सिस के दोनों तरफ क्या है डीएनए के लूप है। तो ये इनका मेन स्ट्रक्चर है। तो लैम्ब्रस अकर डिफरेंट स्टेज ऑफ द मियोटिक इन द प्राइमरी ऊसाइट ऑफ ऑल एनिमल सेल्स। They have been described in these are animals, Sagitta, Sepia, then Echinodermata and several species of insects, shark, amphibian, reptile and birds. But they do not find in mammals. Certain Indian author had made this mistake. And mammals and human. In mammals, they do not form in normal condition. Lambert's chromosome are also found in spermatocyte of certain species, then giant nucleus of Sagitta bularia and even in plants. Then they are found, they are actually smaller hairy in invertebrates than in vertebrates. उसमें बहुत छोटे होते हैं, हमारे vertebrate में थोड़े बड़े होते हैं। Lambert's chroma based visualized in salamander oocyte because they have a high DNA content. For example, largest chroma having a length up to 1 mm have been observed in Eurodile amphibian. These Lambert's chromosomes are much larger than the Pollutin chromosome. Pollutin chromosome, I have not taught you yet. But it is another giant chromosome. That's why pointed chromosome इनसे ही बड़े होते हैं। Okay. Now, अभी ये slide के साथ जाओगे समझ में आएगा और फिर से हम diagram देखते जाएंगे। Since the Lambert's chromosome are found in the prolonged diploid stage of meiotic prophase one, कब दिखते हैं diploid stage में? They are present form of bivalent. You know, meiotic meiosis one में bivalent और tetrad होते हैं। हम क्या कहते हैं? Tetrad है। Bivalent means two chromosome, two homologous chromosome. Each chromosome has the two chromatid. I think by this time you must be knowing each chromosome is consist of two chromatid. If you don't have this idea, you are wasting your time. So each chromosome have the two chromatid. So at this stage, bivalent means four chromatid, in which the maternal and paternal chromosome are held together by the chiasmata. What is chiasmata? पता है वो जब दूर जाने की कोशिश करते हैं तब कुछ पॉइंट पे जब क्रॉसिंग ओवर हुआ था वहां पे अभी भी वो जॉइंट में है। At those side where crossing over has previously occurred. The paired homologous are not condensed. देखिए अब यह क्या लिखा है यहाँ पे, homologous chromosome है दोनों, are not condensed. होना क्या चाहिए, कंडेंस होना चाहिए, but are not condensed as usual chromosome would be. Usual chromosome क्या होता है, condensed state में होता है, लेकिन ये actually condensed नहीं है. Instead they are very long and stretched out. बहुत long और deform हो गए, uncoiled हो गए, and they are stretched out. Each bivalent has the four chromatid. Two in each homologue. Each chromosome is consist of two chromatid. That means total four chromatid. The axis of each homologue consists of row of granules or chromomeres from which lateral loop extend. अब ये वर्ड आपको समझना है। ये actually chromomere जो होता है वो histone octamer के लिए भी use होता है वर्ड। लेकिन यहाँ पे आप देख लीजिए, ये आपने मैंने बताया है कि ये जो diagram है, okay. ये जो डायग्राम है यहाँ पे आप देखोगे तो ये इस तरह गया, इस तरह के लूप, इस तरह के देखते हैं, ये देख लेते हैं यहाँ पे दूसरा डायग्राम भी अच्छा था। हाँ, ये जो है ना, ये पूरा एक्सिस है, ये देखिए, ये एक्सिस है, ये पूरा हम ये एक और ये दो, ये पूरा हम इसको क्या बोलेंगे, इट्स एक्सिस। तो ये क्या हो गया आपका एक्सिस।
एग्जिस्ट कंसिस्ट ऑफ टू क्रोमेटिन, ठीक है। और ये जो जॉन है ना, ये जो जॉन है ये क्या है, हाईली कंडेंस्ड, ये क्या लिखा है यहां पे, हाईली कंडेंस्ड क्रोमेटिन, ये क्या लिखा है, हाईली कंडेंस्ड क्रोमेटिन, एंड दिस हाईली कंडेंस्ड क्रोमेटिन रीजन इज कॉल्ड द क्रोमोमियर। तो क्रोमोमियर और इन सर्टेन बुक्स और इन सर्टेन लिटरेचर इज कॉल्ड ग्रैन्यूल्स, तो दिस इज कॉल्ड द ग्रैन्यूल्स। हाईली कंडेंस्ड मतलब कि वहां पे बहुत सारा कॉइलिंग और सुपर कॉइलिंग है क्रोमोसोम के ऊपर। तो ये एक्चुअली मेटाफेज क्रोमोसोम जैसा बनता है वैसा यहाँ पे कॉइलिंग सुपर कॉइलिंग है, लेकिन यहां से कुछ एरिया में से डीएनए पूरा अनकॉइल होके बाहर लेटरल साइड पे निकल आया है। इसी तरह से यहाँ पे अनकॉइल होके बाहर लेटरल साइड पे निकल आया है। तो ये आप स्ट्रक्चर समझो कि पूरी एंटायर लेंथ जो है क्रोमेटिड की, पूरी एंटायर क्रोमोसोम की लेंथ में ऐसा होता जा रहा है, जो पूरा जो उसका एक्जिस है वहां पे एक्जिस किसकी बनी हुई है, हाईली कंडेंस्ड क्रोमोसोम की, और जहां जहां पे लूप हो रहा है वहां पे जो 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 लूप वाला रीजन वहां पे टोटली अनकंडेंस्ड क्रोमोसोम है, मतलब कि अनकंडेंस्ड मतलब टोटली डीएनए फॉर्म में है। तो ये आपको यहाँ पे बताया हुआ है। अब ये देखिए, ये डायग्राम है, ये पूरा इस तरह का, ये देखिए लूपिंग बताइए इलेक्ट्रॉन में, जो साइंटिस्ट है जिन्होंने 1952 में वो किया था, उन्हीं के रिसर्च पेपर में से डायग्राम लिए हैं। ये आपको एग्जाम में ड्रॉ करने की जरूरत नहीं, इसे आपकी समझने के लिए कि ये एक है और ये दो है, ये दूसरा क्रोमेटिड है, ये दो क्रोमोसोम है और ये चायाजमाटा है, ये चायाजमाटा है और दोनों ये क्रोमेट और उन्हीं के साइड में लूपिंग हो रहा है, ठीक है। तो ये एक्चुअली रियल इमेजेस है माइक्रोग्राफ, इलेक्ट्रॉन माइक्रोग्राफ के। तो यहाँ पे हम जो आए थे किसमें पाया जाता है वो हमने देख लिया, क्यों पाया जाता है कि प्रोटीन सिंथेसिस बहुत जरूरी है वहां पे, इसीलिए मियोसिस में आपका थोड़ा प्रोटीन सिंथेसिस होता है। फिर ये कहाँ पे वो हम स्टार्ट किया था, फिर ये क्या लिखा आपने, द एग्जिस्ट ऑफ द ईच होमोलोग कंसिस्ट ऑफ रो ऑफ ग्रैन्यूल्स और क्रोमोमियर। सब क्रोमोमियर पता चल गया कि कंडेंस पार्ट जो एग्जिस्ट का कंडेंस पार्ट है उसको हम क्रोमोमियर बोलेंगे, और उसी के साइड में से जो निकल रहा है उसको हम लूप बोलेंगे। लूप किसका बना हुआ है, सिंपल डीएनए, नो एनी प्रोटीन और एनी स्ट्रक्चर, तो वो अनकंडेंस्ड डीएनए है, और लूप के ऊपर जो डीएनए उसी का ट्रांसक्रिप्शन होकर वहां पे आरएनए आ जाएगा, वहां पे ही प्रोटीन आ जाएगा। अब इसके लिए आपको थोड़ा सेंट्रल डॉग्मा ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी थोड़ा विकिपीडिया पे कहीं से पढ़ो तो आपको थोड़ा आइडिया आए कि डीएनए से एमआरएनए और एमआरएनए प्रोटीन कैसे बनता है। 11th की बुक में भी दिया होगा आपको, ये जीन एक्सप्रेशन का टॉपिक जहां पे भी आपने पढ़ा होगा वो थोड़ा एक बार रिफर कर लो आप। द लूप्स कैन बी कैरेक्टराइज्ड बाय साइज, थिकनेस एंड अदर मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स। Each loop, अब मैं किसकी बात कर रहा हूँ, जो इस तरह से जो साइड में लूप निकल रहा था उसकी बात कर रहा हूँ, जो जो लूप निकले थे ना उसकी बात कर रहा हूँ। तो ईच लूप अपियर्स एज द कॉन्स्टेंट पोजिशन इन द क्रोमोजोम, दिस फैक्ट हेल्प्स इन द क्रोमोजोम मैपिंग। हर जो लूप है उसका साइज इसका और इसके बीच का अंतर फासला तय होता है, ए लूप का और इसके बाजू के लूप का फासला अंतर तय होता है। So that helps in chromosome mapping. What is chromosome mapping? Is actually this is not at your level. So ये chromosome mapping के लिए काम में आता है। There are about 10,000 loop per chromosome. एक chromosome में कितने loop होते हैं गिने तो 10,000 ऐसे loop होते हैं। That means 10,000 जगह पे DNA unwound form में है। There are about 10,000 loop per chromosome set of haploid sac. Each loop has an axis. अब जो loop है वो किसका बना, ये loop है ना, तो ये loop का ये क्या बोलेंगे, ये loop का axis हो गया। Each loop has its own axis. The axis means the axis of loop is represented by simple unwind DNA molecule. Each loop has axis that is unfold form of the chromosome for the intense DNA synthesis, RNA synthesis. So, ये जो axis किसका बना हुआ, ये जो loop है, each loop has its axis. That is the each loop has DNA and that is unfolded DNA or unfolded chromosome and that is required for the intense RNA synthesis. ठीक है, तो आज हम इतना रखते हैं।